नहीं गवर्नमेंट का कोई सहयोग नहीं है काफी मंत्री संतरी भी आए हैं कह देते हैं सहयोग तो तो मिल नहीं रहा लोग भी देखने नहीं आते किसी को पता ही नहीं है हाँ तो लेकिन आप जो बोल रहे हैं ट्वेंटी तो फाइव थाउजेंड एवरी पर मंथ लगता है हाँ जी हाँ फिर मैं अपनी तरफ से करता हूँ मैं रहता हूँ फोर्टी वंडीगढ़ वहाँ पर हमें रेंट में कुछ दुकानें शॉप वगैरह थी हुई हैं वहाँ से आता है किराया वगैरह मेरे को उससे थोड़ा बहुत इधर कर देते हैं कुछ ऑर्डर कर लेते हैं उससे सारा चलता है आपका नाम मेरा नाम परविंदर सिंह है जी परविंदर सिंह परविंदर परविंदर सिंह हाँ परविंदर सिंह और वेस्ट बंगाल का आदमी है क्या बोलना चाहेंगे कैसा लगता है आप, आप बहुत अच्छा लगा आप बड़े ध्यान से देख रहे हो तो जरूर आपको अच्छा लगे जरूर देखने लगा देता हूँ यहाँ पर किसी बात करेंगे यहाँ पर बोल दें नाइन एट वन फाइव एट सिक्स थ्री एट डबल फोर अच्छा सबको बोल रहा हूँ यहाँ पर आइए एक चीज देखिए देखने का लायक है उन्होंने कोशिश कर रहा है इसको बड़ा करने के लिए आप भी इसको सहायता करिए थैंक यू सर थैंक यू थैंक यू जो सिख म्यूजियम आप लोग देख रहे हैं ये मोहाली का बेलम्ब में है और यहाँ पर आने के लिए आपको सवेर में दस बजे से संध्या में सात बजे तक खुला रहता है पी एन पी कोई एन पी नहीं है उन्होंने कोशिश कर रहा है इसको आउट अच्छा करने के लिए आप लोग को सहायता दरकार है आप लोग आइए यहाँ पर आउट अच्छा बनाने के लिए कोशिश करिए धन्यवाद আছি শিখ মিউজিয়াম এটা হচ্ছে বেলঙ্গি আর এখানে শিখদের যে ত্যাগ যে বীরত্ব সব এই মিউজিয়ামে তুলে ধরা হয়েছে খুব সুন্দর সকালবেলায় খোলা থাকে সকাল আটটা থেকে সন্ধে ছটা পর্যন্ত তাই আর সব যে এখানে তৈরি করা আছে যেভাবে দেখা যে সব জীবন্ত মনে হচ্ছে তাই সেটাই আপনাদের দেখাই একটু যদিও শিখদের বলিদান সম্বন্ধে আমার অতটা জ্ঞান নেই এখানে যা যা লেখা আছে সেগুলো আপনাদের সামনে তুলে ধরলাম আপনারা দেখুন ভালো লাগবে নিশ্চয়ই কারণ মোহালিতে এসেছি ছেলের কাছে আছি যেখানে যেরকম নতুন কিছু দেখি আপনাদের সামনে তুলে ধরুন তাই দেখুন আপনারা ঠিক মিউজিয়ামটাকে কিভাবে করা হবে তার জন্য একটা ডিজাইন এখানে দেওয়া আছে এই ভাবে বানানোর কথা ভাবছেন আপনারা যদি পয়সা কুড়ি আসে যদি সবাই এখানে এসে দেখে কিছু ডোনেশন मिले तो ये बड़ा बनेगा और आपका ऊपर निर्भर करता है आप लोग आइए देखिए नमस्ते नमस्ते आपको ये जो म्यूजियम सिक म्यूजियम कौन साल में हुआ है ये वैसे तो मैं ही बना रहा हूं से करीब पच्चीस साल हो गए पच्चीस साल हो, हो गए यहाँ अच्छा। अच्छा। पे सोलह साल हो गए मैं चाहता था बहुत कम लोग जानते हैं अच्छा। ये जो आप जो देख रहे इतिहास है करीब पाँच सौ चार सौ साल पुराना जो हिंदुस्तान के मुगलों ने राज किया अच्छा। पहले 200 सौ साल राज किया वो चाहते थे हिंदुस्तान में सिर्फ मुसलमान कौन रहे वो हिंदुओं को सिखों को पहले लालच दे के धर्म चेंज कराते थे जो नहीं धर्म चेंज करते उसे फिर ट्रायल धमकाया जाता था यही यहाँ तो पर ये सारी करवानी उस टाइम सिखों ने दी थी जो जो मुस्लिम ने अत्याचार किया था वो सब यहाँ पर है हाँ ऐसा तो औरंगजेब ऐसे राजा आ गया था राजा आ गया इसने अपने बाप शाहजहां था इसका बाप औरंगजेब उसको तो कैद कर लिया था। जिसने ताजमहल बनाया उत्तम तो अपनी दो भी है लाल किला शाहजहां की देन है तो ये औरंगजेब ऐसे कट्टर राजा होता जो वो चाहता है हिंदुस्तान में सिर्फ मुसलमान काम रहे उन्हें फिर जबरदस्ती हिंदुओं को सिखों ने इस चीज़ का विरोध किया तो इन्हें फिर ऐसे सारी कर्वानी देनी पड़ी और अच्छे राजे भी हुए इस टाइम जो मुगलों मुसलमानों ने बहुत अच्छा काम भी किया सिखों के साथ तो मुसलमानों का काफी प्यार आशी जैसे हमारे गुरु नानक देव जी हुए हैं जो मरदाना हुए जो मुसलमान ही थे और भी गुरु गोविंद सिंह के साथ भी काफी मुसलमान ने साथ दिया तो सारे तो नहीं माड़े जैसे औरंगजेब थोड़ा था जिसने ये सारा आप देख रहे आपको आप तो देखें जो अच्छा लगे तो हमें इसकी पक्की बिल्डिंग बनाई जा सके पक्की हाँ, है मोहाली के अंदर है मोहाली पंजाब के अंदर है बना हुआ है कौ बजे से कौ बजे तक खुला रहता है हाँ तकरीबन सुबह दस से शाम के करीब सात बजे खुला है और यहाँ पर बगल में जो सब स्टैचू देखा हाँ जी वो भी तो ठीक से ये रखना नहीं हो रहा है वो जो। असल जी सारा डोनेशन भी है यहाँ पे हमें कोई सरकार का सहयोग मिल नहीं रहा तो लोग भी बड़े कम देखने आते हैं ये फ्री है हैोलक लगी हुई है इसी में जो थोड़ा बहुत हेल्प होती है जो मैं काम करता हूँ अपने वहां से पैसा आता है इसे चलाने के लिए बहुत पैसा चाहिए बहुत पैसा चाहिए तो इसका ये हाल है भी जो गोल का डोनेशन तो बहुत कम आ रही है महीने में चार पाँच हजार आती है सारी खर्चा मेरा क्या होगा थोड़ा बहुत तो अभी एक दो वर्कर भी साथ में रखे हुए हैं कम से कम खर्चा मेरा जो हम कुछ भी ना करें इसकी मेंटेनेंस रखें मेरा चौथा पच्चीस हजार खर्चा है जो हमारा अपनी तरफ से करना पड़ता है तो जैसे पैसा डोनेशन आएगा उसके मुताबिक ये से हम चाहते जी आपने देखे हुए ना इधर बिल्डिंग नक्शा बना, बना हुआ हाँ, बिल्डिंग का हम चाहते जी ऐसे बिल्डिंग बनाए डोनेशन आए इधर तो हम पक्की बिल्डिंग बनाए इस म्यूजियम की और भी बनाया जाएगा जो थोड़े कम हैं जैसे जगह होगी जैसे पैसा आएगा और ज़्यादा डेवेल्प होगा শিখ মিউজিয়াম এখানে একটা ফিশ মার্কেট আছে সেখানে এসেছিলাম মাঝে মাঝেই দেখি এখানে শিখ মিউজিয়াম আছে খোলার টাইমটা ঠিক বুঝতে পারছিলাম না তবে আজ দেখছি খোলা আছে তাই আপনাদের দেখাতে এসেছি কিন্তু একটা ব্যাপার যে ফিখ মিউজিয়ামের পুরো ব্যাপারটা শিখদের এখানে যেমন বাবা বন্দা সিং জি বাহাদুর মানে মিউজিয়াম দেখে ভাল লাগলো আপনাদের সামনে তুলে ধরবো বলে চলে আসলাম আসলামিটি বাবা দীপ সিং এটা হচ্ছে ভাই তারু সিং tidas g ভিলেজ বালঙ্গি মোহালি জায়গাটার নাম হচ্ছে বালঙ্গি মোহালি আর এটা হচ্ছে শিখ মিউজিয়াম দেখুন কিভাবে বাচ্চাদের উপরে অত্যাচার হচ্ছে মহিলাদের উপর অত্যাচার হচ্ছে সেটাই এখানে দেখানো হয়েছে শিখ লেডিস চিলড্রেন্স শিখ মিউজিয়াম ভিলেজ বেলঙ্গি মোহালি দেখুন কিভাবে সুলের উপর চাপিয়ে দেওয়া হয়েছে বাচ্চাকে ভাবা যায় কি কষ্ট দিয়েছে মহিলাদের বাচ্চাদের কাউকেই ছাড়িনি আর এদের ত্যাগের জন্যই আজ এত কিছু thank you তো এত সুন্দর জীবন্ত মূর্তির মতন হয়ে আছে একদম দুর্দান্ত খুব সুন্দর মানে যেভাবে তুলে ধরা হয়েছে

পাঁচিল তুলে তাকে সে কোরালটা যে এক্ষুনি কোপানো হয়েছে তোলা হবে Ranjit Singh Maharaj Ranjit Singh was born in 1780 AD, Mohan Singh was his village. চলুন বেলঙ্গিতে এসেছিলাম এটা মোহালির মধ্যেই আর এখানে একটা ফিশ মার্কেট আছে সেই ফিশ মার্কেটে ফিস নেওয়ার জন্য এসেছিলাম তাই সামনেই দেখলাম যে শিখ মিউজিয়াম আছে যদিও শিখদের সম্বন্ধে অত কিছু জানি না সেটাই তুলে ধরলাম আপনাদের সামনে যদি ভালো লাগে অবশ্যই লাইক শেয়ার সাবস্ক্রাইব করবেন আর আগামী কোনো রামকৃষ্ণ মঠ মিশনে আবার দেখা হবে খুব শীঘ্রই ধন্যবাদ